नमस्कार, हमारे सब्सक्राइबर हैं महिमा राजपूत। महिमा राजपूत ये पूछती हैं कि सर ये बताइए कि मुझे कफ का बड़ा प्रॉब्लम रहता है, कफ कोल्ड का प्रॉब्लम है और कभी कभी मुझे निमोनिया भी हो जाता है। इसके लिए मैं क्या करूं? इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि कौन से ग्रहों के कारण में इस प्रकार समस्या हो जाती है, कफ संबंधी निमोनिया संबंधी कोई ना कोई कोल्ड रिलेटेड डिजीज चलता रहता है। मैं हूं विंग कमांडर डॉक्टर संतोष शर्मा। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। हम रुद्राक्ष जेमस्टोन एस्ट्रोलॉजी के ऊपर में निरंतर वीडियो बनाते रहते हैं आप ही के द्वारा सवाल पर। देखिए, जो कफ की बातें करते हैं, ये हमारा जो फेफड़ा है, लंग्स है, यहाँ है। ये हार्ट, लंग्स, लिवर, पानक्रियाज, ये सभी जितने भी वाइटल ऑर्गन्स हमारे बॉडी के हैं, ये आते हैं हमारे हार्ट चक्र में आते हैं। अनाहत चक्र कहते हैं इसको, इस एरिया में आते हैं। इस एरिया के जो ग्रह हैं वो संबंधित ग्रह हैं बुध ग्रह, मरकरी है। यदि आपके चार्ट में बुध ग्रह आपके लिए अच्छे नहीं है या बुध ग्रह आपके डेबिलिटेशन में है तो आपको ऐसी समस्याएं जरूर आएंगी। तो जरूर देख लीजिएगा चार्ट में क्या बुध की समस्या तो नहीं है। और बुध की समस्या आपको है, मतलब बुध आपके अनुकूल नहीं है और आप पन्ना पहनते हैं तो आपकी स्थिति और बिगड़ सकती है। यदि बुध ग्रह आपके चार्ट में डेबिलिटेशन में है और आप पन्ना पहने हुए हैं, कोई काम नहीं करने वाला है, इसको ध्यान रखें, आप मदद नहीं करेगा। तीसरी बात यह है कि आपने पन्ना तो पहन रखा है लेकिन उसको दाहिने उंगली में, छोटी उंगली में पहन रखा है या और कोई उंगली में पहना हुआ है तो ये काम नहीं करेगा। ये उंगली जो होती है, छोटी वाली उंगली, ये होता है जल तत्व का प्रतीक। पन्ना को लेफ्ट हैंड में पहनना चाहिए, मैं हरदम कहता हूं ऐसे। तो जल तत्व से संबंधित आपको देखें, जो एमराल्ड स्टोन होता है, पन्ना होता है, उसमें काफी जाले भी होते हैं। तो धरती के अंदर में जहां पानी और मिनरल्स मिले हुए होते हैं वहां पन्ना बनता है, तो इसलिए जाले वगैरह दिखाई पड़ते हैं। ये इस चीज का परिचायक है कि ये असली है, पन्ना ठीक है, जाले होना अच्छा है, ये पहचान है एक्चुअली। तो हमने ये बात की कि भाई किन परिस्थितियों में कोल्ड हमको होता है। फिर हमने ये भी बात की कि बुध ग्रह इसके संबंधित ग्रह हैं। फिर हमने ये भी जाना कि पन्ना कहाँ कहाँ काम नहीं करता है, किन स्थिति में काम नहीं करता है, तो क्या उपाय है, हम क्या कर सकते हैं। यदि बुध ग्रह ठीक नहीं है, पन्ना नहीं पहनना है। बुध ग्रह डेबिलिटेशन में है तो पन्ना नहीं पहनना है। हाँ, यदि आपके चार्ट में बुध ग्रह अच्छे हैं लेकिन कम पावर के हैं, रेट्रोग्रेड में है, तो आप पन्ना धारण कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड के स्मॉल फिंगर में पहनेंगे आप। अब बात करते हैं कि बुध ग्रह आपके चार्ट में अच्छे नहीं है या डेबिलिटेशन में है तो क्या करें। आपको 15 मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। 15 मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे तो आपको फायदा होगा। कुछ लोग कहते हैं कि बुध के लिए 4 मुखी होता है, मैं कहता हूँ नहीं, वो ब्रह्मा जी के लिए होता है, काम करता हुआ देखा नहीं मैंने, ये काम नहीं करने वाला है। 15 मुखी रुद्राक्ष धारण करें, इंडोनेशियन पहने, बेहतर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यदि आपको कफ कोल्ड बार बार होता है, निमोनिया होता है, जैसे इनका सवाल था मिस राजपूत का, तो उसका उत्तर मैं आप सबसे कहना चाहूँगा कि आप 15 मुखी रुद्राक्ष निसंकोच धारण करें। क्योंकि कभी कभी समझ नहीं पाएंगे भाई बुध ग्रह क्या हालत है, क्या नहीं है, किसके साथ बैठे हुए हैं, किसकी दृष्टि है, तो कई जगहों में पन्ना को पहनना वर्जित होता है। यदि आप थोड़ा सा डाउट में हैं तो आप 15 मुखी रुद्राक्ष धारण कर लीजिए, आपका समस्या का समाधान हो जाएगा। अगले वीडियो में बात करेंगे और एक सवाल लेके जो कि आप ही के द्वारा भेजा हुआ होगा। सवाल जो है, अगले सवाल जो आने वाला है, ये है तरुण गोयल ने पूछा हुआ है। ये कहते हैं कि सर डायबिटीज के रुद्राक्ष क्या धारण करें, तो इसके ऊपर में हम बात करने वाले हैं। तब तक आज्ञा दीजिए मुझे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।